हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं हुसैन शेख। एच टेक्निकल चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं ये ब्लूटूथ बॉक्स के बारे में, ये एम्पलीफायर ब्लूटूथ बॉक्स। दोस्तों, इसका डिटेल्स में बात करने वाला हूं दोस्तों। ये एक्चुअली एक कस्टमर का है, दूसरे जगह में दिया था इसको ठीक करने के लिए, लेकिन इसको बिगाड़ दिया ज़्यादा और ठीक कर नहीं पाया। दोस्तों, कोशिश करते इसको ठीक करने के लिए और इसको खोल के इसका डिटेल्स स्टेप बाय स्टेप एक एक करके सारे बात बताने वाला हूं दोस्तों। दोस्तों, मैंने इसका स्क्रू निकाल के रखा है। यहाँ पे 3 स्क्रू होता है दोस्तों, ये 3 स्क्रू निकाल के रखा है इसको। ये एम्पलीफायर बोर्ड, ये ब्लूटूथ का बोर्ड है, पीसीबी बोर्ड। और ये स्विच को निकाल दिया, ये स्विच है 1 ऑफ। दोस्तों, देखते हैं इसका क्या क्या कनेक्शन आउट हुआ है और इसको ठीक करने का कोशिश करता हूं दोस्तों, और इसके बारे में सारे डिटेल्स जानकारी देने वाला हूं दोस्तों। बोर्ड का कनेक्शन सारे के सारे आउट किया हुआ है दोस्तों। ये देखिए बोर्ड, ये मैंने निकाला है, लेकिन दोस्तों इसका जितने भी कनेक्शन है इसको आउट करके रखा गया। दोस्तों, आप लोग देख सकते हो कि ये बोर्ड का यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट था, और ये चार्जिंग सॉकेट थी यहाँ पे, और यहाँ पे ये जो है ये बैटरी कनेक्शन की सॉकेट थी यहाँ पे। दोस्तों, ये सब के सब निकाला गया, ये सबको उखाड़ गया, और इसका देखते कनेक्शन क्या क्या है। बोर्ड डेट है क्या, बोर्ड अभी है सही है पता नहीं, लेकिन दोस्तों इसको चेक करके पहले देख लेंगे, फिर इसके बाद इसका स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे इसका डिटेल्स में। दोस्तों, यहाँ पे 2 स्क्रू था, ये स्क्रू मैंने निकाल दिया। अभी इसको निकाल के पूरा बात कर रहे डिटेल्स में, सबको निकाल दिया दोस्तों। ये बैटरी है लिथियम, दोस्तों इसका ये कनेक्शन सॉकेट मतलब चार्जिंग सॉकेट तो नहीं है, ये उखड़ गया। तो इसका फिर से चार्जिंग कनेक्शन करके दिखाऊंगा। और इसका बाजू में जो नेक्स्ट वाला स्विच बटन रहता है, ये बटन भी नहीं है, इसको भी उखाड़ के फेंक दिया शायद, पता नहीं। और ये बैटरी कनेक्शन का मतलब ये बैटरी कनेक्शन का लाइन है दोस्तों। ये इसका भी यहाँ से सॉकेट छूट गया, देखते हैं दोस्तों। लेकिन दोस्तों इसमें बहुत सारा प्रॉब्लम है, फिर भी ठीक करने का कोशिश करूँगा दोस्तों। सबसे पहले तो यहाँ बैटरी का जो चार्जिंग कनेक्शन है वो ठीक करूँगा। उसके बाद दोस्तों ये बैटरी में एक यहाँ पे 2 लेग होता है चार्जिंग सॉकेट की, एक तो ग्राउंड का होता है और दूसरा पॉजिटिव का होता है दोस्तों। ग्राउंड कहीं भी दिया जाता है, जैसे कि ये सॉकेट में भी दिया जाता है, ये सॉकेट में भी ग्राउंड यहाँ से भी ले सकता है। और ये यहाँ पे एक ग्राउंड सॉकेट का पॉइंट दिख रहा है मुझे, ये यहाँ से भी ग्राउंड दे सकता हूँ। और ये एलईडी है इसका 1 ऑफ, मतलब चार्जिंग का एलईडी है, और ये 1 का एलईडी है। एक ब्लू कलर की होते हैं, एक लाल कलर की होता है। लेकिन दोस्तों इसका ये डायोड है, ये जो पॉजिटिव वाला कनेक्शन है दोस्तों, सॉरी, ये जो पॉजिटिव वाला कनेक्शन है दोस्तों, ये पॉजिटिव यहाँ से सीधा जाके ये डायोड को मतलब टच होता है। और उससे पहले एक रेजिस्टर रहता है, ये रेजिस्टेंस ये एलईडी के लिए होता है, ये चार्जिंग एलईडी के लिए। और ये सीधा पॉजिटिव आ गया डायोड में, और डायोड में पॉजिटिव आ गया, फिर डायोड से होके ये स्विच में भाया होता है, स्विच से होके चार्जिंग पॉजिटिव में जाता है दोस्तों। ये चार्जिंग ये वाला पॉजिटिव कनेक्शन है जो उखड़ गया।
और इसके ठीक बगल में जो है ये नेगेटिव टर्मिनल है। ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव टर्मिनल है दोस्तों। और ये साउंड आईसी है, ये स्पीकर आईसी, और इसके ठीक बगल में दोनों जो पॉइंट है दोस्तों, ये है बॉक्स की स्पीकर। यहाँ लिखा हुआ भी रहता है दोस्तों SP प्लस और SP माइनस, यानी स्पीकर प्लस और माइनस दोनों है। तो इसको कनेक्शन हो जाएगा दोस्तों। और दोस्तों इसका ये जो है Y1 यहाँ पे जहाँ जो लिखा है Y1, यानी ये एंटोना का हो गया दोस्तों। ये एंटोना यहाँ पे सेटिंग होगा, तो एंटोना यहाँ पे जोड़ा जाएगा। सो दोस्तों मैं एक एक करके कनेक्शन करके भी दिखा देता हूँ दोस्तों। इसका सॉकेट के लिए दोस्तों चार्जिंग का मैं ये सैमसंग का ये वाला पिन मतलब इस्तेमाल करूँगा इसमें, ये यूज़ करूँगा इसमें, क्योंकि ये मोबाइल में चार्ज हो जाएगा दोस्तों आसानी से। ये नेगेटिव टर्मिनल है, ये पॉजिटिव टर्मिनल है चार्जिंग सॉकेट का। तो इसको मैंने यहाँ पे इस्तेमाल करूँगा ये सॉकेट का। तो दोस्तों अभी इसको चार्जिंग सॉकेट कनेक्शन सोल्ड कर लेते हैं पहला। ये पॉजिटिव सोल्ड हो गया और नेगेटिव को मतलब ग्राउंड को एक कहीं भी दे जाता है, लेकिन मेरे को यहाँ पे ठीक लगा तो मैं यहाँ सोल्ड करने वाला हूँ नेगेटिव को। ये सोल्ड हो गया दोस्तों। अभी इसको एक एक करके दूसरा ये बैटरी कनेक्शन जो है और एंटेना का भी सबको एक एक करके सोल्ड करके दिखा देता हूँ दोस्तों। चलिए दोस्तों ये कनेक्शन जोड़ लिया दोस्तों। ये बैटरी पॉजिटिव और ये नेगेटिव का जोड़ लिया, ये नेगेटिव का जोड़ लिया दोस्तों। ये पॉजिटिव ये नेगेटिव का जोड़ लिया, और ये स्पीकर नेगेटिव और पॉजिटिव का दोनों जोड़ लिया। यानी दोस्तों स्पीकर का एक ही होता है, पॉजिटिव नेगेटिव एक्सचेंज करके भी जोड़ सकते हैं। ये जो लाल वाला काला वाला में जोड़ सकता है, काला वाला लाल वाला में भी जोड़ सकता है, दोनों में कहीं भी जोड़ सकता है, इसका कोई दिक्कत नहीं है, ये काम करेगा। और ये जो बैटरी का जो है दोस्तों, ये सही से ध्यान देना पड़ता है, क्योंकि कोई मतलब कभी कहीं क्या करता है, ये जो पॉजिटिव वाला कनेक्शन है किसी को पता नहीं रहता है दोस्तों। ये पॉजिटिव की जगह यहाँ पे क्या पॉजिटिव नेगेटिव लिखा हुआ नहीं रहता, ये एक्चुअली सॉकेट था। तो सॉकेट कभी क्या होता है दोस्तों कि दो टाइप का आता है, जैसे कि ये सॉकेट मतलब दो टाइप का आता है। मैं दिखा देता है दोस्तों सॉकेट। दोस्तों ये सॉकेट ऐसा अलग अलग रहता है, लेकिन मेरे पास ये अभी फ़िलहाल यही था तो मैं इसमें दिखा देता है। ये जो सिरा है, ये सिरा होता है, ये सिरा ऊपर साइड में होता है, यहाँ सॉकेट के अंदर जाता है। लेकिन इन कुछ में क्या होता है दोस्तों, ये पॉजिटिव जैसा ये बाजू आ गया तो नेगेटिव ये बाजू रहता है, और कुछ की पॉजिटिव ये बाजू रहता है और नेगेटिव ये बाजू रहता है, यानी उल्टा सुल्टा रहता है। वो देख के जोड़ना पड़ता है। अगर इसका पॉजिटिव की जगह नेगेटिव आ गया, नेगेटिव की जगह पॉजिटिव आ गया बैटरी कनेक्शन में, तो ये बोर्ड डेड हो सकता है, ये बोर्ड डेड हो सकता है दोस्तों, यानी डेड हो जाएगा। और जैसे कि ये पॉजिटिव ये बाजू है, नेगेटिव ये बाजू है एक, लेकिन ये अलग है दोस्तों, इसमें मैं नहीं बताऊंगा। ये ऐसा है, दो कनेक्शन होता है, ये थोड़ा अलग टाइप का है। लेकिन पॉजिटिव जैसा ये बाजू है और नेगेटिव ये बाजू रहता है, और कुछ सॉकेट में नेगेटिव ये बाजू रहता है और पॉजिटिव ये बाजू होता है। तो ये ध्यान देना पड़ता है, ध्यान से लगाना पड़ता है, नहीं तो क्या बोर्ड नुकसान हो जाएगा। चलिए दोस्तों अभी इसको चार्जिंग में लगा के एक बार टेस्ट करके देख लेते हैं, ये चार्जिंग यहाँ कनेक्शन ठीक हुआ क्या नहीं। देखिए दोस्तों ये अभी चार्जिंग कनेक्शन में ठीक हो गया, ये कनेक्शन सही हो गया, लेकिन 1 नहीं हो रहा है, ये 1 नहीं हो रहा है। ये 1 इसलिए नहीं हो रहा है दोस्तों, इसका भी एक कारण है, क्योंकि यहाँ पे जो ये नेगेटिव टर्मिनल जो है ये ग्राउंड का, तो ये ग्राउंड का यहाँ पे टूट गया
यानी जो उसका जो सॉकेट था वो सॉकेट से इसको, ये नेगेटिव दोनों टर्मिनल होता है यहाँ पे, ये इसका और ये नेगेटिव का जहाँ पे ग्राउंड दिया गया, ये दोनों का शॉर्ट रहता है। तो ये छूट गया, यानी इसके कारण ये चालू नहीं हो रहा है। तो इसको ऐसा शॉर्ट कर, मतलब ऐसा एक पतली तार लेके इसको शॉर्ट करना पड़ेगा, तो ही ये चालू होगा। फिर भी इसको शॉर्ट करके देख लेते हैं, ये चालू नहीं हो रहा है। देखिए दोस्तों, इसका ये शॉर्ट कर लिया मैंने यहाँ से। ये जो चौड़ा वाला नेगेटिव का जो है चौड़ा वाला, ये यहाँ से, और ये जहाँ पे ग्राउंड दिया है ये मतलब कनेक्शन का, चार्जिंग कनेक्शन का, वो वही पॉइंट पे दोनों का शॉर्ट कर लिया मैंने। ये अभी देखते हैं दोस्तों इसका। फिर भी चालू नहीं हो रहा है दोस्तों, यानी इसका शॉर्ट करके भी चालू हो जाना चाहिए था। मेरे ख्याल से ये स्विच जो है ये शायद ख़राब है। देख लेते हैं दोस्तों स्विच का प्रॉब्लम है। दोस्तों ये स्विच थोड़ा लूज कनेक्शन दे रहा है। अभी दोस्तों काम कर रहा है ये। देख सुन सकते हैं दोस्तों, ये अभी ब्लूटूथ चालू हो गया। देखिए दोस्तों, ये सही से काम कर रहा है। ये शॉर्ट करने के बाद ही ये चालू हो गया। स्विच का थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है, ये चालू हो गया दोस्तों। तो दोस्तों ये एंटेना का जोड़ा गया तार, ये एंटेना का है। और दोस्तों यहाँ पे पावर भी, ये पावर में लगा के चेक करके भी दिखा देता हूँ, ये पावर कितना आ रहा है सप्लाई बोर्ड में। उसके लिए पहला ये बैटरी कनेक्शन को हटा लेता है दोस्तों, नहीं तो बैटरी क्या होता है दोस्तों कि बैटरी अगर इसमें जोड़ा रहेगा तो फिर मालूम नहीं पड़ेगा कि बैटरी का मतलब वोल्टेज बता रहा है या इसका मतलब चार्जिंग का वोल्टेज बता रहा है, दोनों में। तो ये बैटरी पहला निकाल के चेक कर लेता है दोस्तों। ये बैटरी तार को पहला निकाल लिया दोस्तों। अभी इसका पावर देके इसका पावर को चेक करके देख लेता है दोस्तों। ये पावर दे दिया दोस्तों, और पावर मेरे ख्याल से चालू हो गया दोस्तों। और पावर भी सही से है क्या देख लेता है दोस्तों। ये नेगेटिव है, पॉजिटिव है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। ये सही वोल्टेज मिल रहा है दोस्तों, 4.4 का कुछ आसपास है। ये सही वोल्टेज मिल रहा है, यानी ये बिल्कुल सही है, वोल्टेज का कोई दिक्कत नहीं है। अभी इसको एक एक करके दोस्तों एकदम सही से इसको जोड़ के और इसको पैक करके फिर दिखा देता हूँ दोस्तों। इसको बॉक्स को पैक कर लिया, और ये दोनों स्क्रू होता है अंदर, इसको कस लेता है ठीक से। ये दोनों को कस लेने के बाद दोस्तों फिर पीसीबी बोर्ड को बिठा लूँगा और कस लूँगा। दोस्तों ये पैक कर लिया। अभी ये जो सॉकेट है दोस्तों, इसको फेविक्विक से गम से चिपका दे सकते हैं। और जैसे कि मैं अभी थोड़ा फेविक्विक डाल के इसको सेट करने वाला हूँ। ये बैठ गया, इसको सेट हो गया, और इसे फेविक्विक डाल दिया थोड़ा, ये अच्छा से सेट हो गया एकदम। और
ये कवर को भी डाल दिया स्विच का। अब इसको स्विच ये सेटिंग करके इसको कस लेता है, इसका स्क्रू से कस लेता है इसको दोस्तों फिटिंग कर लिया, एकदम ठीक से फिट कर लिया। और ये चार्जिंग सॉकेट यहाँ पे फिक्स कर दिया दोस्तों। और ये एंटेना का तार है, ये ज़्यादा बाहर आ गया लेकिन इसको बाहर दे दिया। और दोस्तों इसको अंदर भी रख सकता है, ऐसा कोई बात नहीं है दोस्तों। अभी रेडी हो गया, इसको चला के भी देख लेते हैं एक बार। देखिए दोस्तों एकदम सही से काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, एकदम सही है। और हमारे पास अभी मेमोरी कार्ड है नहीं, तो मैं इसको खाली ऑन ऑफ करके दिखा दिया, एकदम सही हो गया दोस्तों। सो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए दोस्तों। और भूल किसी से भी हो सकता है दोस्तों, हमसे भी हो सकता है। अगर किसी को कुछ दिक्कत हो तो कमेंट पे लिख सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग।